दोस्तों आप रामायण में राम के सहायक जटायु को तो जरूर जानते होंगे। जी हाँ दोस्तों, केरल के कोल्लम की पहाड़ियों पर जटायु की सबसे बड़ी मूर्ति बनाई गई है। पहाड़ को ध्यान में रखते हुए इस मूर्ति का भी एक पंख कटा हुआ बनाया गया है और इसको बहुत ज्यादा ऊंचाई पर बनाया गया है। इस पक्षी की मूर्ति को बनने में लगभग 10 साल का समय लगा हुआ है। अगर बात इसकी ऊंचाई की करी जाए तो 150 फीट चौड़ी और 70 फीट ऊंची है और 200 फीट इसकी लंबाई है। यह दुनिया की सबसे बड़ी पक्षी की मूर्ति है। तो देश विदेश से टूरिस्ट इसको देखने के लिए आते हैं और यह जो पार्क है लगभग 30,000 स्क्वायर फीट में फैला हुआ है। आप भी कभी केरल में जाइए तो इस पक्षी की मूर्ति को जरूर देखिए। दोस्तों आपको इस फैक्ट के बारे में पहले पता था, नीचे कमेंट में जरूर बताइए और ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू।